टैबलेट मोंटेयर एलसी का प्रयोग तब किया जाता है जब हमें एलर्जी हो जाती है, जैसे छींक आना, आँख नाक से पानी आना, गले में खराश हो जाना और ऐसी बहुत सारी समस्याएं होती हैं जो कि हमें एलर्जी की वजह से होती है। तो उसके लिए एलर्जी को दूर करने के लिए हम मोंटेयर एलसी का उपयोग करते हैं। यह बहुत ही अच्छी दवा है। ये थोड़ा महंगी आती है लेकिन यह बहुत ही अच्छी और कारगर दवा है। इसका उपयोग आप ज़रूर करें। यह आपके एलर्जी में बहुत राहत देती है।